दोस्तों आंटी जी सब्जी बनाने के लिए लौकी छील रही थी, तभी आंटी जी का पागल बेटा आता है। आंटी जी के हाथों से लौकी छीलने वाला औजार लेकर चला जाता है, जिसके कारण आंटी जी रोने लगती है। आंटी जी को रोता हुआ देखकर आदमी बहुत दुखी हो जाता है। दोस्तों ये आदमी आंटी जी के लिए कैसी अनोखी चीज बनाने जा रहा है, इसे देखकर आप हैरान हो जाओगे। दोस्तों ये आदमी सबसे पहले लकड़ी के ऊपर मछली के आकार में मार करके लकड़ी को काट कर साफ कर लेता है और फिर इस लकड़ी को बीचों बीच में छील कर खोल कर देता है। दोस्तों ये आदमी जब तक इस लकड़ी के साथ कारीगरी कर रहा है, तब तक अगर आप इस तिरंगे का दिल से सम्मान करते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट बॉक्स में बताओ तिरंगे में कितने कलर होते हैं। और फिर इस होल के ऊपर बिलर लगाकर पेंट कर देता है और अब आप देख सकते हैं लौकी छीलने वाला औजार बनकर तैयार हो गया है। उसके बाद इस औजार को आंटी जी को दे देता है और आंटी जी इस औजार से सब्जी छीलने लगती है। दोस्तों इस बंदे के टैलेंट के लिए अगला